हाँ, नमस्कार मित्रों, आपका एक्यूप्रेशर फॉर यू चैनल में स्वागत है। मैं डॉक्टर सुभाष चंद्रा। आज भारत के विभिन्न प्रदेशों में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है, जिसके कारण बहुत सारे गर्म कपड़े के पहनने के बाद भी हड्डियां कँपकँपा रही हैं। यदि इन सर्दियों में आप गर्म कपड़े पहनने के बाद भी शरीर के अंदर से जो कपकपाहट महसूस कर रहे हैं उसे दूर करना चाहते हैं तो आपको एक्यूप्रेशर के मात्र 3 पॉइंट ऐसे बताऊंगा कि आप इस कपकपाती सर्दी को कम कर सकेंगे, जिसकी लोकेशन इस प्रकार है। ये 3 बिंदु हैं। ये 3 बिंदु UB 12, जिसकी लोकेशन जो B लिखा है, जिसकी लोकेशन जो B लिखा है आपके अंगूठे के पीछे यहाँ पर है। दूसरा बिंदु है आपका GB 14, जिसकी लोकेशन इस प्रकार है। तीसरा बिंदु आपका SP 5 है, जिसकी लोकेशन आपको आपकी मिडिल फिंगर में यहाँ पर मिलेगी। जिसकी लोकेशन आपको आपके हाथ में इस प्रकार है। मिडिल फिंगर के पहले जोड़ के बिल्कुल सेंटर में आपको केवल रेड कलर का इस्तेमाल करना है और तीनों बिंदुओं पर रेड कलर से इस प्रकार मार्क बनाएंगे, जिस प्रकार इस मरीज़ के इस हाथ पर बने हुए हैं। 2 बिंदु ये हैं और तीसरा बिंदु आपका ये SP 5 है। इसको भी आप दोनों हाथों में रेड कर लें। अगर आप इन बिंदुओं को लगाते हैं तो 2 से 5 मिनट में जो आपके शरीर में कपकपाहट हो रही थी वो बंद हो जाएगी और आप नॉर्मल होने लगेंगे। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप हमारी वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप ऐसी जानकारी आगे भी प्राप्त करना चाहते हैं तो सब्सक्राइबर की बगल में जो घंटी का बटन है उसको दबाएं, जिससे कि हमारी आगे आने वाली वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाए। नमस्कार मित्रों।